얘야. 얘 역할. 엄마가 돈 주다 던졌다.

मिरजचे सुमित कदम यांना माझ्याकडे पाच सहाचा पाठवलं एकदा तो माझ्याकडे सिल्ड एनव्हॉलप घेऊन आला आणि मला सांगितलं की याच तुम्ही अफिडेट करून द्या आणि त्या ऍफिडेट मध्ये लिहिलं होतं की उद्धव ठाकरे आदित्य ठाकरे अजित पवार आणि अनेक नेत्यांवर मी खोटे आरोप करायचे आणि त्या खोट्या आरोपाचं मी प्रतिज्ञापत्र करून द्यायचं अपडेट करून द्यायचं तो आणणारा माणूस जो होता माझ्याकडे एनव्हलप घेऊन येणारा देवेंद्र फडणवीस तो माणूस होता तो होता सुमित कदम मिरजचे त्याचे आणि देवेंद्र फडणवीस यांचे अतिशय जवळचे संबंध तुम्ही जर सर्च केले तर अनेक वेळा त्यांचे देवेंद्र फडणवीसचे फोटो आपल्याला दिसतील त्यांचे अतिशय घरगुती संबंध त्याची मिसेस देवेंद्र फडणीस यांना राखी बांधताना सुद्धा फोटो आहे समी समित कदमची मिसेस देवेंद्र फडणीस यांना राखी बांधताना त्याचबरोबर अनेक त्यांचे फोटो आहेत देवेंद्र फडणवीस यांचे समित कदम हे अतिशय जवळचे आणि त्यांनीच त्याला समीत कदम हा साधारण कार्यकर्ता नगरसेवक सुद्धा नाही देवेंद्र फडणवीस त्याला बाय सुरक्षा दिली जवळचा इतका कोणत्या इतका कामाचा माणूस आहे की त्याला या सरकारने बाय सुरक्षा दिली हा झाला मुद्दा एक तुम्ही मिरज सांगली त्या भागात जर चौकशी केली तर कोणी तुम्हाला सांगेल की समीर कदम आणि देवेंद्र फडणवीसचे काय संबंध आहे विषय राहिला दुसरा की ज्या पद्धतीनं हा दबाव माझ्यावर टाकण्यात आला उद्धव ठाकरे यांना खोट्या आरोपामध्ये फसवायचं मी समजू शकतो की राजकीय विरोधक आहे पण त्यांच्या मुलाला आदित्य तीन वर्षापूर्वी अजितदादा विरोधक त्यांचे होते तर अजित अजितदादा त्यावेळेस मी समजू शकतो त्यांच्या मुलाल का पार्थ म्हणजे कशा पद्धतीनं राजकीय नेत्यांच्या मुलाला सुद्धा आपल्याला खोट्या आरोपामध्ये अटकवता येईल या पद्धतीचा प्रयत्न तीन वर्षापूर्वी देवेंद्र फडणवीसनी केला आणि मी वारंवार सांगत नाही पण मी जर तीन वर्षापूर्वी जर त्यांनी पाठवलेल्या मुद्द्यांवर जर ॲफिडेट करून दिलं असतं तर आज उद्धवजी ठाकरे अतिशय अडचणीत असते आदित्य ठाकरेला या लोकांनी खोट्या आरोपामध्ये जेलमध्ये टाकलं असतं अशा पद्धतीनं लहान मुलांना सुद्धा अशा पद्धतीच्या घाणड्या राजकारणामध्ये यांनी ओढण्याचा प्रयत्न केला एक तर जेल में जाओ या बीजेपी में आओ हेच यांचं धोरण होतं आणि आपल्याला माहित आहे की कशा पद्धतीने माझ्यावर पहिला प्रयोग झाल्यानंतर तो यशस्वी झाला नाही म्हणून दुसरा प्रयोग एकनाथ शिंदेवर केला तो यशस्वी झाला तिसरा प्रयोग अजितदादांवर केला तो यशस्वी झाला आणि माझ्यावर प्रयोग जर केला असता माझ्यावर तो प्रयोग केला तो तीन वर्षापूर्वी यशस्वी झाला असता तर ते तेव्हाच उद्धवजी ठाकरे यांचं सरकार पडलं असतं

<Sessimus> भी भी तो फक्त ठरता म्हणून या सुत. योग्य रे सगळा बाहेर. मला पत्ता आहे बाहेर ले जाता. अरे धमकी बिमकिल बिम करत नाही. मालक कोणतं आहे. अले खूप लोवंतिर होते त्याच्या परवा मी येऊ शकत नाही. समित कदम काळा आहे की गोरा आहे मी कधी पाहला नव्हता. तू पहिल्यांदा घरी आला विझिटर म्हणून आला तेव्हा मी त्याला पहिल्यांदा पाहलो. ते तेव्हा मी 잡ते

अरे माला नहीं सग्या रोज के दोन से लोग हाँ हिंदी, हिंदी, हिंदी आप आगे पूछेंगे तो बताऊंगा सर सुमित कदम को लेकर आपने जो आरोप लगाए हैं से है क्या था पूरा मामला और कब आपको तीन साल पहले जब उद्धव जी ठाकरे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री थे तीन साल पहले ये अजित पवार महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री थे और तीन साल पहले जब मैं महाराष्ट्र का गृह मंत्री था उस टाइम देवेंद्र फडनीस ने परमवीर सिंह को पकड़ के मेरे ऊपर जो झूठे आरोप लगाए थे उसके बाद सीबीआई ईडी लग गई उस वक्त तीन साल पहले जो आदमी को देवेंद्र फडनीस ने मेरे तरफ उद्धव ठाकरे आदित्य ठाकरे और बाकी लोगों के खिलाफ में झूठे आरोप करने के लिए एफिडेट करने के लिए मेरे ऊपर दबाव डाला था और मुझे कहा था कि आप एफिडेट करके दीजिए उद्धव ठाकरे के खिलाफ में आप एफिडेट कर दीजिए आदित्य ठाकरे के खिलाफ में इस प्रकार के मेरे ऊपर उन्होंने दबाव डाला था मैंने साफ इनकार कर दिया मैंने उनको बताया कि मैं झूठे आरोप ना आदित्य ठाकरे के ऊपर लगाऊंगा ना उद्धव जी ठाकरे के ऊपर लगाऊंगा या अन्य नेताओं नेताओं के ऊपर लगाऊंगा ऐसे झूठे आरोप लगा के मैं उनको तकलीफ में नहीं लाना चाहता और मैंने तीन साल पहले एफडेट करने से इनकार कर दिया और जो एफेट लेके मेरे पास जो पांच छह बार जो पहले शुरू में आया था उसका नाम था समित कदम समित कदम ये मीरज के हैं और देवेंद्र फंडीस इनके बहुत ही नज़दीकी हैं देवेंद्र फंडीस ने इनको ए वाई प्रोटेक्शन दिया है ये बहुत ही साधारण कार्यकर्ता है ना नगर सेवक है ना कभी महापौर रहे या उपमहापौर रहे एक साधारण कार्यकर्ता है उसको देवेंद्र फणिस के साथ में नजदीक किया होने के कारण उनको एवाई सुरक्षा दी गई सर समिति कदम बार-बार कह रहे हैं मुझे आपने मतलब उनको आपने बुलाया और आपके बुलाए बगैर वो गेम के तो गृह मंत्री से मिलना है तो उनकी इजाजत से जरूरी होती अच्छा गृह मंत्री मैं जब था मेरे घर में रोज मुझे 200 लोग मिल जाते थे मंत्रालय में रोज दिन भर में दो तीन सौ वहां भी लोग मिलने आते थे मैं आम लोगों से हमेशा मिलता था वो तो वहाँ पे जब आया था तो उसने जब मुझे बताया कि मैं देवेंद्र फडवीस ने मुझे कुछ काम से भेजा है तो मैंने उसको बैठा के पूछा अलग से कि क्या काम है तब उसने मुझे सब बताया था उसका ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि देवेंद्र फंडी चाहते थे कि मैं तीन साल पहले उद्धव जी ठाकरे के ऊपर झूठा आरोप करूं कि उद्धव जी ठाकरे इन्होंने मुझे एज ए गृह मंत्री उनके घर में बुलाया और कहा कि अनिल देशमुख मुझे महानगर पालिका के चुनाव के लिए पैसों की जरूरत है मुझे तीन सौ करोड़ रुपए आप जमा करके दो तो ऐसा झूठा आरोप मैंने उद्धव जी के ऊपर लगा उसी प्रकार झूठा आरोप आदित्य ठाकरे आदित्य ठाकरे के ऊपर झूठा आरोप लगा कि उनको तकलीफ मिलाना दिशा सैलियन के बारे में वो बोलना मतलब मैं बोला हूँ लेकिन बार बार बोलना अच्छा नहीं कि दिशा सैलियन के साथ में उन्होंने जो किया उसके बारे में झूठा आरोप मैंने आदित्य ठाकरे के ऊपर लगाना इस प्रकार से झूठे आरोप लगाने का एफिडेविट मुझे समित कदम ने देवेंद्र फडनीस की तरफ से ला दिया था देवेंद्र फडनीस ने मेरे साथ उनके फोन से पाँच छः बार बात किया और आखिर में जब मेरी बात हुई तब उन्होंने बताया कि अनिल बाबू इसका आप एफडेट करके दो लेकिन मैं पढ़ने के बाद उनको देव समित कदम बोला फिर से उनको फोन लगाओ देवेंद्र फडणीस को उनको, उनको, उनको उनसे फिर से फोन लगाया तब मैंने देवेंद्र फडिस को बोला था कि अनिल देशमुख ऐसा झूठा आरोप किसके ऊपर करेगा नहीं और इस इस प्रकार की जो बहुत ही ओची राजनीति आप जो कर रहे हैं नीचे दर्जे की जो राजनीति कर कर रहे ऐसी राजनीति महाराष्ट्र ने कभी देखी नहीं अर, और, और मुझे ताजुब तो और मुझे और मुझे ताजुब है कि मुझे ताजुब ये बात का है कि ठीक है बड़े ने उठा ठाकरे हैं अजित पवार है पवार साहब है ऐसे बड़े नेता ठीक है राजनीति में ठीक है उनके बेटे को तकलीफ देना आदित्य ठाकरे बच्चा है छोटा लड़का है उद्धव जी का उनको तकलीफ देके उनको किस प्रकार से जेल में भेज सकते भेज सकते हैं उसकी तैयारी करना अजीत पवार तो खैर आज उनके साथ में है लेकिन तीन साल विपक्ष के नेता थे हमारे साथ थे तीन साल पहले उनका बेटा पार्थ उनका पार्थ को इस प्रकार का उसके ऊपर आरोप लगा के उसको तकलीफ मिलाना मतलब कहने का मतलब कि बच्चों को भी इन्होंने छोड़ा नहीं बच्चों को भी छोड़ा नहीं इस घिनोनी राजनीति से उनको भी टारगेट करने की कोशिश किया और कैसा है इस प्रकार की राजनीतिक अभी किसने देखी नहीं एक तो ऐसा है कि जेल में जाओ या बीजेपी में आओ ये भारतीय जनता पार्टी का धोरण है जीरा पानी नींबू केरला, कर, इनका टेस्ट इनका टेस्ट एकदम बेकार जस्ट ट्राई फ्लिक्स एक बार इसमें है एप्पल साइडो विनेगर जो करे क्रेविंग्स कम और मेटाबोलिज्म बूस्ट फ्लिक्स एप्पल साइडो विनेगर भीक बोस्ता, भीक बोस्ता।